जौ बहुत शीतल है, बहुत पौष्टिक भी है। शीतल होने की वजह से यह शरीर की उष्णता को ख़त्म करता है। अतिरिक्त जो एक्सेस बढ़ा हुआ पित्त है उसको यह शांत करता है। तो पित्त के शमन के लिए, बुद्धि की अभिवृद्धि के लिए और खांसी के लिए भी, यदि और कुछ भी नहीं, यदि इस जौ को जला करके, इसके राख को जला करके, इसके राख को पाउडर करके आप रख लें, राख को छान करके रख लें, यदि 1-1 ग्राम राख सुबह शाम शहद से चिटा दिया जाए, खांसी के लिए, कफ के लिए, बलगम के लिए बहुत ही अचूक औषधि है। इसका राख सिंपल जैसे जौ है, जौ यदि ये पंचांग मिल जाए तो पूरा उखाड़ करके इसको आप जला करके राख बना करके रख सकते हैं। ना मिले तो जो घर में जौ है उसको भी आप आग में जला दीजिए, आराम से जल जाता है। जलने के बाद में उसको पाउडर करके रखिए। यदि 1-1 ग्राम उस राख को आप पानी से सेवन करते हैं तो भी आप देखेंगे कि आपका पेशाब खुल करके होने लगेगा। किडनी के लिए अच्छा है और आपके पथरी के लिए भी बहुत लाभकारी है।